आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कोरेक्स डीएक्स सिरप के बारे में पूरी जानकारी। कोरेक्स डीएक्स सिरप एक कॉम्बिनेशन दवा है जिनका इस्तेमाल सूखी खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। यह मस्तिष्क में खांसी के केंद्र की गतिविधियों को कम करता है। यह एलर्जी के लक्षणों जैसे बहती नाक, आंखों से पानी आना, छींक आना, गले में इंटरेक्शन से राहत देता है। कोरेक्स डीएक्स सिरप को डॉक्टर द्वारा सलाह दी गई खुराक और अवधि के अनुसार भोजन के साथ या बिना भोजन के लिया जाता है। डोज आपकी कंडीशन और दवा के प्रति आपके रिस्पॉन्स पर निर्भर करेगी। डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधि तक इस दवा का इस्तेमाल जारी रखें। अगर आप इलाज को जल्दी रोकते हैं तो आपके लक्षण वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिति और भी खराब हो सकती है। कोरेक्स डीएक्स सिरप डॉक्टर ने में से कुछ इस दवा को प्रभावित कर सकती है। यह दवा का प्रभाव उन पर पड़ सकता है जिससे सामान्य साइड इफेक्ट मिसली, पेट खराब होना और सकते। इनमें से अधिकांश अस्थायी होते हैं और आमतौर पर समय के साथ सही हो जाते हैं। अगर आप इनमें से किसी भी साइड इफेक्ट को लेकर चिंतित हैं तो अपने डॉक्टर से बात करें। इस दवा से चक्कर और नींद आ सकती है, इसलिए जब तक आप यह ना जान लें कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है तब तक ड्राइव ऐसा कोई काम ना करें जिसके लिए मानसिक फोकस की ज़रूरत हो। यह दवा लेने के दौरान शराब पीने से बचें क्योंकि इससे और भी अधिक चक्कर आ सकती हैं। यह दवा लेते समय बहुत सारे फ्लूइड्स लेना फ़ायदेमंद है। इसे लेने से पहले अगर आपको या लीवर से संबंधित कोई बीमारी है तो आपको अपने डॉक्टर से इसके बारे में बताना चाहिए ताकि वह आपको एक उचित डोज दे सके। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। कोरेक्स डीएक्स सिरप के मुख्य इस्तेमाल। सूखी खांसी का इलाज। कोरेक्स डीएक्स सिरप के फायदे। सूखी खांसी जिसे नॉन प्रेटिक कफ भी कहा जाता है, ऐसी खांसी जिनमें कोई कफ या बलगम नहीं बनता, इससे परेशानी होती है। आमतौर पर यह गले में खरखरे से जुड़ा होता है और जुकाम, फ्लू, एलर्जी और गले में इंटरेक्ट के कारण हो सकता है। कोरेक्स डीएक्स सूखी और शुष्क खांसी को दबाता है। यह दवा एलर्जी के लक्षणों जैसे आंखों से पानी आना, छींकें आना, नाक बहना या गले में खराश से राहत देगी और आपकी दैनिक गतिविधियों को अधिक आसानी से पूरा करने में मदद करेगी। यह दवा सुरक्षित और प्रभावी है। कोरेक्स डीएक्स सिरप आमतौर पर कुछ मिनटों के लिए काम करना शुरू कर देता है और इसका प्रभाव कई घंटों तक बना रहता है। इसे डॉक्टर द्वारा पर्ची में लिखी गई अनुसार लें। जब तक आपका डॉक्टर नहीं कहता तब तक इसका इस्तेमाल बंद ना करें। कोरेक्स डीएक्स सिरप के साइड इफेक्ट। इस दवा से होने वाले अधिकांश साइड इफेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती और नियमित रूप से दवा का सेवन करने से साइड इफ़ेक्ट अपने आप समाप्त हो जाते हैं। अगर साइड इफ़ेक्ट बने रहते या लक्षण बिगड़ने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। कोरेक्स डीएक्स के सामान्य साइड इफ़ेक्ट। पेट खराब होना, नींद आना। कोरेक्स डीएक्स सिरप का इस्तेमाल कैसे करें। इस दवा की खुराक और अवधि के लिए अपने डॉक्टर से सलाह लें। इस्तेमाल करने से पहले लेबल की जांच लें। इसे मापने वाले कप से मापें और फिर पिए। इस्तेमाल करने के पहले अच्छी तरह से हिलाएं। कोरेक्स डीएक्स सिरप को खाने के साथ या बिना खाए लिया जा सकता है, लेकिन इसे रोज़ाना एक नियमित समय पर लेना बेहतर रहता है। कोरेक्स डीएक्स सिरप कैसे काम करता है। कोरेक्स डीएक्स सिरप दो दवाओं का मिश्रण है, क्लोरफेनेरामिन मैलिन और डेक्सामेथासोन हाइड्रोब्रोमाइन, जो सूखी खांसी से राहत देता है।
क्लोराफेनामिन मेलेन एक एंटी एलर्जिक है जो केमिकल मैसेंजर हिस्टामाइन के प्रभाव को रोककर एलर्जी से सुरक्षित खांसी को कम करता है। डेक्सामेथासोन हाइड्रोब्रोमाइड एक खांसी दबाने वाला तत्व है जो मस्तिष्क में खांसी के केंद्र की गतिविधियों को कम करके खांसी से राहत देता है। धन्यवाद।